एक सच जो कोई नहीं बताता। कभी सोचा है क्यों लोग अचानक बदल जाते हैं? क्योंकि उनके लिए तुम सिर्फ एक सहारा थे, काम खत्म तो रिश्ता भी खत्म। कभी समझा क्यों सच्चे लोग हमेशा अकेले पड़ जाते हैं? क्योंकि ये जमाना अच्छे को बेवकूफ और बुरे को समझदार कहता है। और क्यों तुम्हारी कदर कोई नहीं करता? क्योंकि इस दुनिया में लोग सिर्फ उसी को भाव देते हैं जिससे उन्हें फायदा हो। समझ लो, इस मतलबी दुनिया में तुम्हारी अहमियत सिर्फ तब तक है जब तक तुम किसी काम के हो।